हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल को ट्यून अप कैसे कर सकते हैं, वो भी एक क्लिक में। यानी सारे जितने भी आपके मोबाइल में सेंसर्स होते हैं, क्या कैलिब्रेशन वगैरह होते हैं, सब कुछ होते हैं। ऑप्टिमाइजेशन, बैटरी ऑप्टिमाइजेशन होती है, कैचे क्लीन करना होता है, आपको जगह खाली करनी होती है। उसके लिए एक ही क्लिक पे आप सारी चीज़ें कर सकते हैं। आपने एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है जिसका नाम है ट्यून अप मास्टर, जिस तरह कि मैंने उसको डाउनलोड करके रखा हुआ है। चलिए ऐप की तरफ चलते हैं। अब जिस तरह कि आप देख सकते हैं कि मैंने अपनी एप्लीकेशन खोल लिया है। यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आएगा क्विक ट्यून अप। आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपके सामने एक ऐसा सा बॉक्स शो करने लग जाएगा। प्रोसेसिंग लेगा, आपने बस कुछ नहीं करना, थोड़ा इंतज़ार करना है, पेशेंस रखना है और आपका काम हो जाएगा एक ही क्लिक में। ट्यूनिंग और डिवाइस मेमोरी अब हो रहा है, जितना आप देख सकते हैं। मेमोरी ट्यून अप कंप्लीट हो चुका है। ओके करके आप देखें, सारे एक साथ होते रहेंगे, बस आपने ओके करना है। तो जिस तरह कि आप देख सकते हैं कि ये परफॉर्मिंग कैलिब्रेशन ऑफ ऑल द फ्लो सेंसर स्टार्ट हो चुका है। जितने भी आपके सेंसर्स होंगे उसे सब कैलिब्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। बस आपने इस प्रोसेस के दौरान अपना मोबाइल को किसी फ्लैट सरफेस पर रख लेना जो सीधी हो। इस प्रोसेस के बाद बस आपने अपने मोबाइल को रीस्टार्ट एक दफ़ा कर लेना है, तो फिर आपका काम हो जाएगा।